ਪੈੜੀ ਲਾ ਦਾ ਵੇਖ ਕਿਦਾਂ ਸਾਣੇ ਸੁਪਟਣ ਡਈ ਏ ਓ ਬਾਪੂ ਮੇਰੇ ਪੋਦਿਆ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਕਹਾਣੀ ਨਾ ਕਦੇ ਪੂਰੀ ਹੋਣ ਦੇ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਸੁਪਨਾ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਪਰੀ ਤੋਂ ਪਾਵੇਂ ਉਂਗਲਾਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੈਣਾ ਚਾ ਓਏ ਤੂੰ ਉਂਗਲਾਂ ਤਰਵਾ ਛੱਡੇਂਗਾ ਮੈਥੋਂ ਵਿਹਲੜ ਬੰਦਾ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਆਪਣੇ ਖਾਣ ਜੋਗੇ ਕੰਮ ਕਰ ਛੱਡਦਾ ਕਿਵੇਂ ਘਰੇ ਮੰਜਣਾ ਮੰਜਾ ਹੋਣ ਡਿਆ ਉਹ ਖੇਤ ਚਿਕੜਾ ਮਾਰ ਛੱਡਿਆ ਕਰ ਕਿੰਜੀ ਕਿਵੇਂ ਮੈਂ ਜਿਹਾ ਕਰ ਖੇਤ ਨੂੰ ਕਹਾਂ ਬੜੇ ਮਰੱਬੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਮੈਨੂੰ ਚਾਰ ਤਾਂ ਕਿੱਲੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਮਾਰੂ ਹੋਰ ਉਹਨਾਂ ਛੋਲੇ ਬੀਜ ਲੈ ਮੈਂ ਉਹ ਮੈਂ ਵੀ ਤਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੋਂ ਖਾ ਲਈ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਸਾਂ ਚਾਰ ਕਿੱਲੇ ਪਾਈ ਤੇ ਘਰ ਬਣਾ ਛੱਡਿਆ ਤੇਰੇ ਲਈ ਚਬਲ ਕਿਸੇ ਥਾਂ ਦਾ ਚਬਲ ਦਾ ਜਾ ਉੱਠ ਜਾ ਤੇਜੋ ਤਾਈ ਨੇ ਤੋਤੇ ਗਿਆ ਤੂੰ ਬੜਾ ਬਾਪੂ ਹੈ ਬੜੀ ਤੇਜੋ ਤੇਜੋ ਲਾਈ ਹੈ ਸ਼ੁਕਰ ਕੀ ਹੈ ਤੂੰ ਚਾਮਣਾ ਲਵਾ ਛੱਡੀ ਮੈਥੋਂ ਜਦੋਂ ਵੇਖੋ ਚਵਰੀ ਕਿਆ ਕਹਿਣ ਡਿਆ ਜੇ ਤਾਂ ਚਲਾ ਜਾ ਉਹਦੀ ਭਤੀਜੀ ਪ੍ਰੀਤੋ ਦਾ ਵਿਆਹ ਜੇ ਪ੍ਰੀਤੋ ਦਾ ਵਿਆਹ ਧਰਤਾ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਨੀ ਏ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛੀ ਪੁੱਛਣ ਤੂੰ ਗਾ ਤਿਲਕੂ ਪੰਡਾ ਜੇ ਆ ਚਾਚਣਾ ਦੁੱਧ ਫੜਾਵੀ ਬੇਚਾਰੀ ਬਿਨਾਂ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੀ ਧੀ ਜੇ ਦੋ ਕਿਲੋ ਦਾ ਦੁੱਧ ਦਿੰਦਾ ਖੋਲਾ ਹੋਰ ਦੱਸ ਬਾਪੂ ਮੈਂ ਸਾਈਕਲ ਚੁੱਕੇ ਦੇ ਮੇਰੇ ਬਸ ਨਾ ਰਾਂਝਣਾ ਵੇ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਬੰਨ ਕੇ ਲਿਜਾਂਦੇ ਖੇੜੇ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਆ ਰਾਂਝਿਆ ਹੀਰ ਸਲੇਟੀ ਤਾਂ ਮਾਰ ਗਈ ਉਡਾਰੀਆਂ ਫਿਰ ਬੜਾ ਵੀ ਹੈ ਜ਼ੋਰ ਤਾਂ ਤੂੰ ਬਹੁਤ ਲਾਇਆ ਪਰ ਕਿਹਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਮੇਰੇ ਵਾਂਗੂ ਕੁੱਤੇ ਖਾਣੀਆਂ ਕਰਾ ਲੈਂਦਾ ਉਹ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਯਾਰ ਹੋਣੀ ਹੈ ਵਧੀਆ ਰਹੇ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਕਹਿ ਤਾਂ ਦਿੱਤਾ ਭਾਵੇਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਹੀ ਖਾ ਲਈਆਂ ਫਿਰ ਹੁਣ ਰਾਂਝਿਆ ਕੰਨ ਹੀ ਪੜਵਾਏਗਾ ਬੜਾ ਵੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਬਸ ਨਾ ਰਾਂਝਣਾ ਵੇ ਚੋਰ ਨਾਲ ਬੰਨ ਕੇ ਲਿਜਾਂਦੇ ਖੇੜੇ ਮਰ ਕੇ ਟੁੱਟੀ ਪਾਣ ਬੜਾ ਪਰਾ ਬੋਣ ਵਾਲਾ ਆ ਬਾਈ ਹਲਵਾਈ ਮੜਾ ਜਿਹਾ ਹੱਥ ਉਹ ਲਵਾ ਦੇ ਆ ਲੈ ਲਵਾ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਪੱਲੇ ਜੇ ਤੇਰੇ ਅਰਗੇ ਭਲੇ ਮਾਨਸ ਦਸ ਹੋਰ ਹੋ ਗਏ ਨਾ ਤਾਂ ਤਰ ਗਈ ਦੁਨੀਆ ਉਹ ਭੱਗ ਜਾ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮਾਰਦੇ ਆ ਗੱਲਾਂ ਕਿਉਂ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਕੇ ਕਰਾਉਣਾ ਸੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਲਾਹ ਤਾਂ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਸਲਾਹ ਵੀ ਬੋਲਾ ਜਿਹਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਪਕਾਈ ਮਾਰੇ ਜਾਂਦਾ ਪਕਾਈ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੀਤੋ ਉਹ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਦੱਸ ਵੀ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਆ ਦੁੱਧ ਭੇਜਿਆ ਸੀ ਬਾਪੂ ਨੇ ਤੇਰੇ ਲਈ ਤਾਈ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਹਾਂ ਰੁੜ ਜਾਣਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਆਖੀ ਜਾਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪੂਛ ਲਬੇੜੀ ਲੱਗਦੀ ਆ ਤੇਰੀ ਤੜਕੇ ਤੜਕੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਵੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਦੱਸ ਦੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਆਇਆ ਸੀ ਉਹ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਕਿ ਆ ਬਾਲੀ ਦੇ ਵਾਲਿਓ ਹਾਂ ਚੰਗਾ ਚੰਗਾ ਇਹ ਤਾਂ ਜੋ ਓਹੋ ਉਹੀ ਭੌਂਕੀ ਜਾਂਦਾ ਬੈਠਾ ਮੈਥੋਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜਾਂਦਾ ਤੂੰ ਆਉਣੀ ਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਭੂਮਾ ਮਰ ਕੀ ਆਉਣੀ ਆ ਜੀ ਨਿੱਕੀ ਤੂੰ ਵੀ ਕਰ ਲੈ ਕੋਈ ਕੰਮ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਹੁਣ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਹੀ ਦੱਸਾਂ 100 ਕੰਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਵਿਆਹ ਵਾਲੇ ਘਰੇ ਜਾ ਕੇ ਭਿੰਡੀਆਂ ਕੱਟ ਲੈ ਤੂੰ ਤਾਂ ਕੁਝ ਦੱਸਣਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਪ੍ਰੀਤੋ ਮੈਂ ਉਹ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਦਿਮਾਗ ਦਾ ਸੂਤ ਆ ਤੇਰਾ ਕੱਲ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਬਰਾਤ ਹੈ ਤੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦੇ ਤੂੰ ਦਫਾ ਹੋ ਜਾ ਨਾ ਤੂੰ ਹਲੇ ਇੱਥੇ ਖੜਾ ਗਿਆ ਨੀ ਡੋਲੂ ਬੋੜੋ ਸਾਡਾ ਵੇ ਦੁੱਧ ਤਾਂ ਪਾ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਅਸੀਂ ਨਾ ਬਣ ਜਾ ਲੋ ਦੱਸ ਮਸਾ ਤਾਂ ਭੇਜਿਆ ਸੀ ਬੂਟਾ ਸੇ ਉਹਨੇ ਅੱਲਾ ਬਈ ਅੱਲਾ ਬਈ ਵੇ ਰਾਂਝਿਆ ਬੂਟਾ ਸੇ ਉਹਨੂੰ ਭੇਜ ਦੀ ਕੜਾਹੀ ਤੇ ਚੰਗਾ ਚੰਗਾ ਓਏ ਖੜ ਜਾ ਦੋ ਘੜੀ ਬੜਾ ਵੀ ਹੈ ਇੰਨੀਆਂ ਵੀ ਕਾਹਦੀਆਂ ਕਾਲੀਆਂ ਓ ਚਾਚੀ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਇਸ ਉਮਰ ਚ ਕਾਹਨੂੰ ਚੁਕਾਉਣੀਆਂ ਕੜਾਹੇ ਇਹ ਜਵਾਨ ਜਹਾਨ ਗੱਭਰੂ ਇਹ ਚੱਕੂਗਾ ਇਹਨੂੰ ਹੋਰ ਚੁਰਚ ਦੇਣਾ ਆਪਾਂ ਭਾਈ ਜੀ ਪਲੇਗ ਇਹਨੂੰ ਬੂਟੇ ਨੂੰ ਨਾ ਦੇਖਣ ਦਿਓ ਵਿਆਹ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਵੀ ਰਾਂਝਿਆ
करेंगे ना हीर दे व्याह च काम है। मैं भी करूंगा चाची। ओए पानी की बाल्टी लेके आई। चंगा जी, काम कुम कर ले। तुम भाग गया। ओ छेती ले आ, पैरां च झांझरा पाईयां ने। ओ खड़ जा, साथ आले ला ले आउना। शुक्र है रब्बा, बाल्टी भर गई। उपर हट, जेड़ा हुंदा सड़ा उपर ही चढ़िया हुंदा। अच्छा कोई ओए इत्थे क्यों रखती मार विच आले। अपनी ती पैण दा व्याह तू ना ले ली मेरे तो छोले कि पैण होगी तेरी जा हुण जाना जिन्ना चर राणी भी आंदी उन्ना चर राजे दी सेवा दा मौका ले लो। देख कि मैं ठरक भोर दा हरी हरी गंदल ता हरी हरी है आ गई जलेबियां खान की थोड़ी बुढ़ी मरी है। हाय हाय वे क्यों शगनल दिन को बोल बोल दे वे कि मैं कुत्ते वांगू भौंकदा वा चिपड़ जा मुंह तोड़ देना तेरे में। ओ वे कंध बने खड़ा परा हो नी मां सदके आ गईया ये तो कह तो डर गईया ये तो ऐहो जई है। मासी है कौन है ये रंजा है गुट्टा सर पुज्जी दा मुंडा प्यो ते तो पुन्नड़ा जमा ही नहीं गया। चलो आज आज गालो गालो हुन चलो फिर आज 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 ओ बल्ले ओए रांझा हीर आला गुस्सा मिलना ते तेरी साला मल्लू मल्ली सट ओथी बजती है। ओ साडे कर्मा च एहे जी लिख दिंदा कोई वे सरदारा कुछ दे ही देवे। आ जा साइकिल ते बैठ जा तैनू झूठे दे देना हैं। जा वे रुड जाणिया ठरकी जाना होवे ता तैनू ता किते मैं गद्दा उड़ा ना देदा। पकाई वे किवें मारदा ओ वेख नी रफूजियां दा रांझा ले ओनू कह लिया वे सरदारा कुछ खाण नु ते लिया सुखी सांदी व्याह आई तेरे घर च ओ वेख नी ले ही आंदा ई जोंदा रे पुत तेरी भैन दा व्याह सुखी सांदी हो जाए पना तू ता प्रीतो तो रखड़ी ओ जीजे नु सस्सी घर बुलाउणी ना भुल्ली खड़ जाऊं मैं दसदा थानू तेरा भाई जे बेड़ा तुखती थां ते मरया पुत्र डोली बैठ के फुर हो गई क्यों लगिया मिर्चा ओए हाले ता चौदह ही गिनाइया ने जिस हिसाब नाल तू लगया मेरा तू गिनती मकाएगा हाले तो पंद्रहवी तेरे नाल उदो जो प्रीतो दे जवाक तेनु घोड़ा बना के तेरे उत्ते बैठ के कहणगे चल पामे दे घोड़े दागड़ दागड़ चल पामे दे घोड़े दागड़ दागड़ घोड़े दागड़ दागड़
ਕਰ ਤੇਰੀ ਪੁਰਾਣ ਸਿਰ ਤਾਂ ਦੇਖੀ ਜਾ ਜਿਹੜਾ ਦੇਖੋ ਮੇਰੇ ਤੇ ਆ ਕੇ ਚੜਦਾ ਸਟਾਪ ਇਹ ਤੋਂ ਨਾ ਬਈ ਲੜਾ ਨਹੀਂ ਰਾਂਝਾ ਉਹ ਪਟਾ ਰਾਂਝਾ ਉਹ ਤੇਰਾ ਸ਼ਿਵੇ ਨਾਲ ਭਾਈ ਪਿਆ ਉਹ ਛਿੰਦਿਆ ਕਿਉਂ ਖਾ ਪੀ ਕੇ ਖਲਾਰਾ ਪਾਇਆ ਤੜਕੇ ਤਾਂ ਦੇਖੀ ਜਾਣੀ ਤੈਨੂੰ ਅੱਖੀ ਲੱਛਣ ਫੜੇ ਨੇ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋਣਗੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਐਵੇਂ ਸ਼ੱਕ ਕਰਨਗੇ ਤੇਰਾ ਜਾਣਾ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਰਹਿਣਾ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਬਿਨਾਂ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੀ ਧੀਆਂ ਆ ਦੇਖ ਆ ਬੰਨੇ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਕੱਲ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਬਰਾਤ ਆਉਣੀ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਨਾ ਹੀ ਆਈ ਐਵੇਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਸਿਆਪਾ ਛਿੜੂ ਰਾਂਝਿਆ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਜਾਈ ਕਹਿ ਮੈਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕੀ ਪਿਆਰ ਮੈਂ ਵੀ ਕਰਦੀ ਸੀ ਪਰ ਹੁਣ ਕੁਝ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਕਦਾ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਦਾ ਚਲੋ ਚਾਹ ਪੀ ਲੋ ਆਓ ਚਾਹ ਪੀਓ ਚਾਹ ਚਲੋ ਚਾਹ ਪੀਂਦੇ ਹਾਂ ਚਾਹ ਚਲੋ ਵੀ ਚਲੋ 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 ਸਾਰੇ ਚਲੋ ਸੁਣ ਲੋ ਮਾਈ ਭਾਈ ਜਾਣੀ ਕੂੰਜ ਕਾਗ ਨਾਲ ਵਿਆਈ ਸਭ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲੋ ਮਾਈ ਭਾਈ ਉਹ ਜਾਣੀ ਕੂੰਜ ਕਾਗ ਨਾਲ ਵਿਆਈ ਸਭ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ ਮਾਈ ਭਾਈ ਉਹ ਜਾਣੀ ਕੂੰਜ ਕਾਗ ਨਾਲ ਵਿਆਹੀ ਇੱਥੇ ਆਪ ਨਾ ਜਾਵੇ ਬਣਾਈ ਲੋਕ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜੋੜੀ ਹੋ ਕੋਈ ਵਿਰਲੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਰੋਂ ਲਿਖਾ ਕੇ ਲਿਆਉਂਦੇ ਨੇ
कोई शक्ल न जीजा मिलती तेरी वे होए क्यों बाप तेरे नाल शक्ल न जीजा मिलती तेरी वे आपा घोल के शरबत प्याया उसने ऐसा असर विखाया घोल के शरबत काका जी नु बुलाओ आपा छापा दी रस्म कर लिए ओ बिंदर किथे है आईथी सी जी आईथी थी ओ बिंदर ओए आ जा हुन आउंगा बापू खड़ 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 मिट खड़ तो के है हां भाई तो के आया लगदा नहीं झूठ ना बोल झूठ नहीं बोलगा मैं नहीं मानदा चंगा फिर चले आप पी देख लो मजाक दी भी कोई हद होंदी है ओहो इन्ने कोले इन्नी बेइज्जती चलो अपराध वापस आई बापू बिट्टू बच्चे नहीं जानदा कि बिच्ची ना निकल नारा तगद हजारे रा नारा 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 दारा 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 नहीं डलिया ना चाड़ देता ना चांद पैगी तेरे काल जे ठंड प्रीतो ओ मुंडा ठीक नहीं सी तेरे लिए तू अंब लेने सी मैं जेदे नाल मर्जी ब्याह करावा हक की तेरा मेरा ब्याह तोड़ाउन दा ओ मैं प्यार कर दा तेनू प्यार कर दा जीत कर दे लावा खिच के गल नाल वैसे रांझा हैगा तो बिजू जिहा ही सी मैं ता शुक्र मनाया तू ना काली बापू जी नू भूआ फुफड़ कोल गल करन लई भेज दी गल किने देखी है मैं तो अज ही भेजदा आ लैण दे मेरे पुत्त तेनू मां महाराज थोड़ा इलती वे मैं ते बहुत कूरना वहां पर मेरा रांझा दिल दा नहीं जे माड़ा ओ दिल दा कोई चार पौना चाचा नाले नु कोई छोटा मोटा करा कीता पिंड दी कुड़ी दा व्याह तड़वाया ओ तू मेरे तो लत्तां ना तड़ालियां अपदियां चुप करो रांझा तू पंचायत च बैठा छिंदा जावा ठीक कह रहा ओ तू बलदी ते तेल ना पा बापू पिछली बारी इनू वोटां नहीं ना पईयां इसे करके बुड़क बुड़क के पैंदा है तू चुप मरना किथे जलूस कढ़ी मेरा और अगे बड़ा हार पैंदे ने तेनू ओ मुंडा प्रीतो दे लायक नहीं सी सारी उम्र दा डंड लग जांदा जे प्रीतो दा विआह उहदे नाल हो जांदा ओ डंड तां तू है अज तां ने प्रीतो दी जान वापस कीती है ओ कल नू तुसीं वी धीआं भैणां ब्याहणियां ने जे उन्हां दे रिश्ते च ढुंझड़ा ती कोई फेर सरपंच साहब हुण वी मान लो मेरी मैं कहना इहनू पिंडों बाहर कढो ओ तू मेरे तो दंद ना कढा ली आपदे पहलां ओ मैं पंचायत दे मूंह नू चुप्पा नहीं तां मैं की होए की नहीं तां मैं पहलां वी चुप ही बैठा ओ की कहने इहनू की कहने कुछ चुप कर जा दबाओ जा इथों मैं आप ही गल कर लांगा देख लो है कोई इनू पंचायत दी संग सरम जमा ही है नहीं इनू तां पिंडों कढने चाहिदा सरपंच साहब ओ बस कर छिंदिया की गल्लां करना पे ओ रांझे ने कोई कतल ते नहीं कीता ना अजे कतल च कोई कसर है हैं ओ रांझे दी तां हो गई चौड़ दी चौड़ पर मेरा तां झुग्गा चौड़ हो गया ना खर्चा पता किन्ना हो गया एदी भतीजी दे विआह ते ओए तां गदौड़ा वी बनाई बैठे सी ना मेरी कल्ली दी आ ओ तेरी कड़ा कुछ लगदी नहीं पंचायत मुरे जुबान चलाने है ओ चुप करके बैठ नहीं तो मर की हुण इन्हां नूं है कोई पंचायत दी संग सरम ਭੋਰਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਸੁਣ ਬੂਟਾ ਸਿਆ ਰਾਂਝੇ ਦੀ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਣ ਲੱਗਿਆ ਤੂੰ ਹੀ ਸ਼ਰਮ ਖਾ ਤੇ ਗੱਲ ਹੁਣ ਮੁੱਕਦੀ ਇੱਕ ਹੈ ਰਾਂਝਾ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਿੰਡ 'ਚ ਨਹੀਂ ਰਹੂਗਾ ਸਰਪੰਚ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਪਿੰਡ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਏਗਾ ਕਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾਵੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਦਾ ਹੁੱਕਾ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਓ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਰਾਂਝੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਸ਼ੂ ਪੱਠਾ ਸਾਂਝਾ ਕਰੂਗਾ ਕੋਈ ਉਹਨੂੰ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਸੱਦੂਗਾ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਵੀ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੁੱਕਾ ਪਾਣੀ ਬੰਦ
माफिया मंगण नूं इन्ना टाइम? बंदे ने कदे फिर भी गलती करनी हुंदी है। सारियां माफियां लगदा अज ही मुका के आऊगा बापू। आ गया बापू, आ देख मेरे पुत दे, तेरे पुत ने तेरे वास्ते की बनाया। जे तू थोड़ी देर होर ना आउंदा, मैं तो रोटी पानी खा के आराम ना सो जाना सी। फिर आप ही बनाउंदा रोटियां, आप ही करदा दाल सब्जी गर्म। आ देख मेरे पुत दे की बनाया तेरे लिए, कद्दू घ्यो ते नाल गर्मा गर्म दुध। रांझे के हथों में जादू है। ले देख आके। मैं नहीं खानी जे रोटी। ओ खाला मेरे पुत दिया, की तू दे ढाबे नूं भी मात पाउंदी है? ले फट। तैनू सुना नहीं कि मैं नहीं खानी रोटी? आ जोड़े जे तेरे अगे हाथ, सारी पंचायत अगे सिर नहीं मकरा छड्डा जे मेरा। ओ रब दा वास्ता ही जा पिंड छड्ड के चला जा किते। सारा पिंड इहो चाहुंदा ही। सारे पिंड नूं छड्ड, तू दस की चाहुंदा बाबू? अभी यह हो चाहना वहां। रांझिया, रांझिया! ओए होए, लगदा शहर चलिया व्याह दा समान लैण। मेरे लिए की लेके आएगा? भूआ फुफड़ तो ना मैनू बाली उम्मीद है नहीं। चल मैं आप ही दस दिनी हां, एक तो नंदा वाला सूट नाल गोटे वाली चुन्नी सितारे लगी हुई। तैनू तेरे भूआ फुफड़ ने कुछ दस्या नहीं? ले मेनू कितने कोई कुछ दसदा है? तेरे फुफड़ ने पंचायत मेनू पिंडो कढ़ाता। कढ़ाता? हुण फिर मैं की करूं? तू मेरी उड़ीक करी, मैं बहुत छेती तेनू व्याहुण आऊंगा। पर चला कित्थे है? पता नहीं, मैं चलता मेरी बस लंघ जू। कित्थे वाली बस? ये भी नहीं पता। से सारे नाल लै गए जान वालिया, आसे सारे नाल लै गए जान वालिया, वे जान वालिया, वे जान वालिया। हाँ भाई, तुमने किधर मुंह चाका है? ओ साहब जी, थोनू दस्या दा सी, क्यों याद नहीं? हाँ याद है, याद है, बिल्कुल याद है। आपने पला क्या दसा था? ओह साहब जी, की बनू थोड़ी भुलण दी बीमारी दा। ओ मैं दस्या सी मैं पिंड जा रहा। हाँ खबर दसा था, खबर नहीं दसा था, पर ओ मैंने भी तो दसा था ना कि जब तक तेरी थां दूजा बंदा नहीं आ जाता तुम घर नहीं जा सकते। ओहो साहब जी, मेनू नहीं लगता हुण इत्थे कोई आऊगा। मैं तो लगता बिया बन दे के मुड़ी गया होना। ओ साहब जी, ओ वेखो वेखो कोई तुरे आउंदा है। चंगा साहब, मैं चलदा। जहन साहब। जय जय जय। सब कहे जी जगह ते चौंकी बनाई है जी, तुर तुर के लत्ता भूआ भूआ करन लग गया। ढाई किलो भार घट गया जी, जे एक दो वारी होर आना पै गया मैं तो एदे वर्गा हो जूंगा जी। ओ तू लंघ रही है, पेशाब भी टफ लिया कर, चल जाके कच्ची लस्सी बना के लिया। गला सोक के तेरिया डौलिया वर्गा होया पिया। सब तुसी पियोगे जी? ओ पर ए साहब, पीण गए पीण गए, गर्मियों बाली होई पई है जी। ओ तो मेरा मुंह की देखी जाना, चले थो। जे मैं थक्या होया तो मतलब ये नहीं क्या लफड़ी नहीं ला सकता तेरे, सगो थक्या होया मैं बद बड़ंगा करता हूं ना। देखता तो है जिम्मे लांगड़ी नहीं हौलदार होंगे।
ਉਹ ਬਾਈ ਇਹ ਸੱਚੀ ਹੌਲਦਾਰ ਆ ਸਭ ਥੱਕੇ ਨਾਲ ਮਖੌਲਤਾ ਨਾ ਕਰੋ ਜੀ ਇਹ ਹੌਲਦਾਰ ਇਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੂਬੇਦਾਰ ਹਾਂ ਬਾਈ ਮੈਂ ਮਜ਼ਾਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਫਿੱਤੀਆਂ ਵੇਖੋ ਸਭ ਸਿਪਾਹੀ ਰਾਜਾ ਸਿੰਘ ਪੋਸਟ ਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਜੀ ਮੈਂ ਚੱਲਦਾ ਸਭ ਜੈ ਹਿੰਦ ਹਾਂ ਤੂੰ ਚੱਲ ਹਾਂ ਆ ਗਿਆ ਤੁਮ ਟਿਕਾਣੇ ਪੇ ਚੱਲ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਤੁਰ ਜੀ ਸਮਾਨ ਤੇਰਾ ਬੁੜਾ ਚੱਕੇਗਾ ਚੱਲ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾਤੇ ਮੂੰਹ ਚੁੱਕ ਕੇ ਸਮਾਨ ਚੁੱਕਾ ਨਹੀਂ ਜਾਤਾ ਅੱਛਾ ਮੁੰਡਾ ਤੁਮਨੇ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਕਿਆ ਦੱਸਿਆ ਥਾ ਸਾਹਿਬ ਰਾਂਝਾ ਸਿੰਘ ਅੱਛਾ ਰਾਂਝਾ ਵਹੀ ਰਾਂਝਾ ਜਿਸ ਕੋ ਸਾਹਿਬਾ ਕੇ ਭਾਈਓ ਨੇ ਵਾੜ ਦਿਆ ਥਾ ਉਹ ਤਾਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸੀ ਮੈਂ ਰਾਂਝਾ ਸੀ ਅਰੇ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਮਰੇ ਤਾਂ ਦੋਨੋਂ ਕੰਜਰ ਕਾਮੋਂ ਮੈਂ ਬੈਠ ਜਾ ਹਾਂਜੀ देखो जबान तीन बातें मेरी बहुत पक्की है अच्छा जी एक तो मेरा स्वभाव बहुत कूता है अच्छा जी दूसरा मैं कोई बात भूलता नहीं हूँ तीजी तीजी क्या बात बातों बूतों में क्या रखा है अच्छा जवान तुम कोई गाल सुनाओ थोनू जी हाँ गाला जी नहीं है मर्जी साहब गाली नहीं बात अच्छा जे बताओ हर बंदा फौज में कुछ ना कुछ सोच के भर्ती होता है हाँ जी तुम क्या सोच के फौज में भर्ती हुए भाई सोचना सोचना की है जी मेरे तो कुबे दे बजी लत वाली गल हुई पिंडो लत बजी मैं फिरोजपुर जा बजा उथे फौज की भर्ती चलती सी मैनू लग्या लंगर चलदा मैं अंदर गया उन्होंने नाल मैनू भी भजा लिया बस फिर तुम्हारे सामने खड़ा जी समान जाए चकाते नाल बंदूक जी बड़ा कहते बॉर्डर चल मैं तो बड़ा दुखी है जे कुबे के लात तो बचती रहती है अब मैं तुम्हें बॉर्डर का रूल समझाता हूँ जी साहब आप रेडी हो जी साहब दसो साहब क्या बॉर्डर के नियम कौन सा बॉर्डर हाँ बॉर्डर का चलो आ जाओ जी कमाल दा बंदा यार इशारा किधर करता तुर किधर पे देखो जवान यहाँ से 200 नहीं नहीं आधा किलोमीटर तक हमारी थौ है और उसके आगे पाकिस्तान है उधर से कोई इधर आए तो ठोक देना ठोक तो मैं दूंगा जी पर मैंने एक गल दसो दो मुल्कों का बॉर्डर है पर बिच निशानी है ही नहीं जवान जहाँ पे एक पत्थर की निशानी थी नेरी आई निशानी रेत में दब गई पर अपन पता किवें लगू अपना बॉर्डर कितने तक है जी जवान तुम्हें वो टिब्बा दिखता है हाँ जी हाँ जी हाँ जी वहाँ तक हमारी हद है और उसके आगे पाकिस्तान हाँ संभालो मोर्चा जी साहब हाँ क्या हुआ साहब जी अपने नाल तो जगो 13वीं होगी जी पर तुम कौन हो साहब मैं रांझा अजय मैं कल तक ड्यूटी ते आया हां याद है क्या हुआ अपना बॉर्डर उठ गया जी बॉर्डर उठ गया हां जी हां जी चलो दिखाओ आओ जी बॉर्डर ना हुआ लावा हुआ किधर उठ गया देखो जी नाइस लोकेशन साहब बॉर्डर हां रातों-रात ही उठ गया जी हां बेवकूफ बॉर्डर उड़ा नहीं है ये रेगिस्तान है यहाँ टिब्बे अपनी जगह बदलते रहते हैं अच्छा जी फिर होन हल निकालते हैं कोई बात नहीं बहादुर सिंह दिमाग लड़ाना पड़ेगा अगर है तो ओए तुम मेरा पीछा क्यों कर रहे हो अब हटो दिमाग लड़ाना पड़ेगा लड़ गया अरे मूर्खो तुम भी ध्यान रखा करो सारा दिन बैठे रहते हो
ਇਹ ਕਰੀ ਕੀ ਜਾਂਦਾ ਬੀਗਾ ਜੀ इसको बांध देता हूं नहीं तो ये फिर उड़ जाएगा अब हो गया पक्का काम बहुत दिमाग है भाई बहादुर सिंह वो सामने देखो मैंने चंडी गाड़ दी है वहां तक है अपना हिंदुस्तान और उसके आगे पाकिस्तान उधर कोई इधर आवे तो ठोक जवान अब जम के ड्यूटी दो मैं थक चुका हूं मैं सोने जा रहा हूं जाओ जी कहां सोन यस शाबाश जवान ये चंगा बंदा यार डंडा कट के थक गया साहब हाँ? बड़ा भी है इधर तक किट्टा भी सूरज वांगू चमकदा हाय रब्बा अड्डियां कूचण दी भी नहीं लोड़ मत्था टेकदा चाची जी आंदा रे भाई ना तू किधर मैं तो इधर बार मूरो लंघिया जांदा सीगा जी मैं कहा जांदा जांदा चाची नूं मिल जा जे ना मिले तो गुस्सा करूगी ना भाई मैं कानू गुस्सा करना बग जांदा चाची तो नगदी बेइज्जती करी जांदी है आप बग्गू गोश लेके आया सीगा जी आप खा लियो तुसी भी मेरी खांदी है जुत्ती लगदा बब्बू गोशियां दा बड़ा भी है मेरे बग्गू गोशे भी तेनू कौड़े लगदे है उस पतंदर दे कौड़ तो मैं भी पतासे वांगू लगदे तेनू वे तू की भौंकी जाना है ओए शुक्र कर चाची भौंके ही आ वड्या नहीं किट्टिया तो जेड़े हिसाब नाल थोड़े घर दे हालात ने ना हुण इहनू कोई चज दा मुंडा तां मिलना नहीं तुसी मेरे नाल कर दो इहदा रिश्ता वे तू जुत्तियां खाएगा हुण मैथों खौड़ बे मर जाने तेरी तेरी हिम्मत किवें होई वे कट्टे आके मुंडा गल करदा नहीं तू रहण दे खाली प्रीतों नूं कुट लैण दे दफा हो जा इथों बंदे दा पुत्त ना तां मुंह ना दिखाई मैनू चाची तुसी इहदा हत्थ फड़ाओ पुत्त तां चाहे बांदर दा ही समझ लो ओए जन कीड़ा तेरे इहो जे दे दफा हो जा इथों तैनूं मैं कहा फिर मैं हुण रिश्ते नूं ना ही समझा चाची तू लेके जाई डोला मैं धरदी आं तेरे हत्थ ते रुपया पता नहीं किथों आ जांदे ने उतरे नखत्ते साहब जी देखो तो सही साहब जी बॉर्डर उड़ गया सी मसा फड़के लिया मैं अच्छा उड़ गया था और की चार को छोड़ पहले बॉर्डर देख जानते खेड़ के चक के लिया जी बॉर्डर तुम रोज मेरी तड़के तड़के नींद खराब कर देते हो अब तुम्हें एक ऐसा तगड़ा तरीका बताता हूँ इसे बॉर्डर का पता करना पक्का काम हो जाएगा जहाँ से 250 कर्मों तक हमारा लाका इससे गांव का दूजा देश आ हुई ना गल पहला मेरे पोते तो मैंने ऊँ खजल करी गए कद झंडी देख कद टिब्बा देख मैं हुने कर्मा मर के आना एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ छब्बी सताई अठाई लेफ्ट राइट हाँ लेफ्ट राइट है 150 152 152 153 लेफ्ट राइट लेफ्ट रॉन्ग खबरें 150 खबरें 200 211 212 203 215 ओए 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 ओ 203 ओ मैंने गलत दस दिया ओ रंजे ओ सोनी मेहमान ओ फरियाद 231 232 मेरी गल सुन ओ तू गलत जा रहा अरे इसका तो भोग पड़ेगा जान नहीं बचेगा और तुझे अब गोली मार देंगे वो और मरने तो पहले नाम तो दस जाए 200 जब मरेगा वो और आ जा वो आ जा ना वो मरेगा वो 200 247 248 249 आ होगी 250 चमा सही है ओ पाकिस्तानियों
कान खोल के गल सुन लो मेरी, आ खिंचती लकीर। जनाब ओ हिंदुस्तानी अपनी हदूद अंदर आ गया, इहनू ते ठोका। रहन दे गुलफाम, कोई सिर फिरा नवा भर्ती होया होना, आपे मुड़ जाएगा। ओ जे कोई थोड़े चो इधर आया ना, मैं ठोक दूं। ओ लागी समझ मेरे पुत दे। आ रखता पैर थोड़े आले पासे भी। इसने मेरी सुनी नहीं, जे मरेगा। सब हमला हमला हो गया हमला। और लगते हैं मजरू क्या, जब तुम्हें ऊंची ऊंची बाजे दे रहा था, तुमने मेरी क्यों नहीं सुनी? पैर पसर पसर के तुर रहा था। पहली गल तो साहब यह है कि मेरा नाम मजरू नहीं, मेरा नाम रंज है। दूजी गल है कि जो कोई बंदा तुरै जाता है, पिछों बाजे नहीं मारी दी। तीजी गल है कि जे मैं गिनती भुल जाता, मैं पाकिस्तान वाले पास जा बढ़ना सी, ते अगले ने मेरे हिक च गोली मारनी सी हिक च। ते चौथी गल साहब यह है, इधरला पैर मेरा पाकिस्तान जाया। बढ़िया कीता साहब ना। तुम्हें पांचवी गल का तो पता ही नहीं, तेरी एक टांग नहीं, तू पूरे का पूरा पाकिस्तान में था, उल्लू का बड्डा। जनाब ठीक क्यों ना? हाँ गुलफाम, कोई लत नहीं झुके लगे। आस्ता जनाब आस्ता। एक तो जो दिन भी बड़ी छेदी चढ़ जाता है, ऊपर से रांझे का पूत ने आज उठाया ही नहीं। ओह, ये बकरा भी है ना रास्ते में बांध रखा है। ओह, ये तो ऊंट है, अगर तुम बकरा होता ना तो झटकाया जाता। हाँ भाई मजनू, तुमने बड़ा मुंह सा मरोड़ी रखा है। साहब मेरे पुत दे रात तक कसूते ही काम हो चलिया सी। कसूता काम? कौन सा कसूता काम? कसूते वर्गा कसूता जी, रात पाकिस्तान वाले पासियों दो बंदे आ गए, मैं मारी छेक ते बंदा मुदे मु। छीक से बंदा मुदे मु? अरे तुमने बंदूक में डालकर छीक मारी थी? छेक नाल गोली भी चल गई सी। जब मैं लवे जाके देखा ना, जमे मेरे वर्गा बंदा जी, मेरे वर्गा नक, मेरे वर्गी अखा, बिल्कुल मेरे वर्गा। अच्छा तुम ये बताओ, कहीं तुम्हारा बापू पाकिस्तान में गेड़ी तो नहीं लगाने गया था? ओ तू चंगा बंदा साहब, मैं तो जदों अपना मुंह किसी बगाने तड़ते देखा, मैंने तो डोबू जे पई जांदे ने। अरे जवान तुम्हें डोबू नहीं, होम सिकनेस हो गई है। ए मेरे पुत्त दी की हुंदी है? मैं तो कुछ पुट्ठा सिद्धा भी नहीं खादा जी। जवान जब तुम होम से निकले होंगे तो किसी ने सींग मार दी होगी, होम सिकनेस हो गई। जय हिंद साहब जी। जय हिंद। आ साहब जी,
चिट्ठी आई है जी कोई अपना रांझा सिंह दे नाम दी मेरी है। अरे जवान तुम कुछ खा पी लिया करो भाई, बड़े कमजोर से भर्ती हो गए। आहो साहब जी तुसी तो जिवें गड़ाई लेके कमीज पाड़ दिंदे हो। चल जाके चिट्ठियां बांट। चिट्ठियां? हां भाई जवान, कोई प्रॉब्लम? बापू ढिल्ला हो गया मेरे पुत दा। फिर तो तुम्हें जाना चाहिए। दारू पीपी ढिल्ला हो गया हुण। वाह, ये होता प्यो पुत का प्यार, पहले तुम्हें याद करके दुखी होता होगा फिर पीता होगा। कानू खुशी च पींदा होना कि बला टली। छुट्टी के लिए अर्जी दोगे तो बहुत दिन लांग जाएंगे। वैसे काम तो है रिक्सी, तुम्हारा तो जहाँ से पीट भी नेड़े ही है। तुम चले जाओ, मैं सांभलूंगा, ठीक है? ऐसी चिट्ठियों का मतलब होता है कि बंदा लबे लगा हुआ है। बापू, की बना वर्त गया है। आया और अब्बा पेट वाला कोई बैठन भी नहीं आया। ऐसा की बड़ा करता जी तू बापू है। और जो ना आली में कमबख्ता क्यों जो उन्हें पटन दिया है? ओ जाओ है बापू, तेरी भी कच्चियां गला ने चिट्ठी भी पाई मरिया फेर नहीं तू। चिट्ठी केड़ी चिट्ठी होए? मैं कोई चिट्ठी चुट्ठी नहीं पाई है। फिर होर केड़े कंजर ने पाई है? उधर बॉर्डर ते पता किन्ने काम छड़ के आया मैं, किड्डा पंगा पिया होया उथे। किड्डा पंगा होए? की हो गया? ओ कितने लड़ाई दे लगी? लड़ाई कानू छड़ बापू, तेरे नहीं समझोनी। ओए दसेंगा भी होया की है? होना की है? इस बार पाकिस्तान वाले पासों साडी चौकी ते दो फौजी आ पड़े, मैं गोली मारती, गोली लगी एक दी लत च। मैं जद बापू जमे कोले जाके ओदी शक्ल ते टार्च मार के देखिया ना, हूबहू मेरे वर्गी शक्ल। माड़ी मोटी शक्ल किसी नाल मिलदी होवे वो गल होर हुंदी आ, पर मेरे वर्गी शक्ल आही अक आही नक आही कन बनिया तणिया मेरे वर्गा बंदा। बापू मुकदी गल जे मेरे वाली पग तू ओदे सिर ते धर दे, तू भी नहीं पछाण। की होया बापू, तू कहनू रोण लग गया? तेरी अखा च हंझू? पुत्रा जदो अपने खून दे हत्थों ही अपने खून दा खून बह जे फिर अखा चो हंझू तो बह ही जांदे ने। नारा तकबीर, वट सुटो इना काफरा नू, कोई भी पाकिस्तान दी पाक धरती तो नापाक सुक्का नहीं जाना चाहिदा। चलो बहुत ज्यादा है, तुसी किसी ना किसी तरीके पिछली कंध टप जाओ। चलो निकलो हुण जल्दी। मत
ਰੱਖੀ। ਲੱਗਦਾ ਨੱਠ ਗਿਆ। ਚਲੋ ਦੂਜੇ ਮਹੱਲੇ ਚੱਲਦੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਦੇ ਆ। ਚਲੋ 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 ਅੱਲਾਹ ਹੁ ਅਕਬਰ। ਛੱਡਣਾ ਨਹੀਂ ਅੱਜ, ਕੱਲੇ ਕੱਲੇ ਨੂੰ ਮਾਰ ਲੈਣਾ ਹੀ। ਬੂਟਾ ਸਿਆ ਅਸੀਂ ਹਾਂ, ਤੂੰ ਕੱਲਾ? ਟੱਬਰ ਕਿੱਥੇ ਤੇਰਾ? ਭਾਉ ਸਾਡੇ ਘਰ ਤੇ ਦੰਗਾਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀ ਤੇ ਦੂਜੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਲੱਭਣ ਡਿਆ। ਭਾਈ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੈਂਪ ਚੱਲੋ। ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਮਲਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਿਆ ਬੂਟਾ ਸਿਆ? ਇੱਥੇ ਨਾਲ ਖੇਡਦੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ ਸਾਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਓਏ ਆਪਦਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਨਿੱਕੀ ਜੀ ਜਾਨ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰ, ਚੱਲ ਕੈਂਪ ਚੱਲ। ਪਰ ਭਾਉ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਘਰ ਦੇ ਦੂਜੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਖੜੇ ਬਿਨਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਜਾ ਸਕਣਾ ਵਾ? ਉਹ ਜੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋਇਆ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ ਕੈਂਪ 'ਚ ਹੀ। ਚੱਲ ਆਇਆ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਰੇ ਉੱਥੇ ਹੋਣ। ਘਬਰਾ ਨਾ ਬੂਟਾ ਸਿਆ, ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਆ ਤੇਰੇ। ਚੱਲ ਚੱਲ ਪੁੱਤਰਾ, ਇਹ ਉਹ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਮਹਿੰਦਰ ਕੌਰ, ਬਸ ਉਦੋਂ ਰੌਲਿਆਂ ਵੇਲੇ ਦੀ ਵਿਛੜੀ, ਮੁੜ ਕੇ ਕੋਈ ਥਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਜੇ। ਹੁਣ ਤੂੰ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲਿਆ? ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਚੱਲਿਆ, ਭਾਈ ਦੇ ਕੋਲ ਵੱਜ ਗਈ ਮੇਰੇ ਤੋਂ। ਉਹ ਸਵੇਰੇ ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਚੜ੍ਹਨਾ ਜਾਂ ਸੌਂ ਖਾ ਰਹੇ ਮਾਨ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ। ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਛਿੰਦੀ ਕੇ ਜਾਇਆ ਇਸੇ ਬੈਠਣ ਨੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਬੁਰਾ ਮਰ ਗਿਆ ਭੈਣੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ? ਬਸ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ, ਨਾਲੇ ਕੰਮ ਧੰਦੇ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਆਏ ਹਾਏ ਮੇਰੇ ਫੌਜੀਆ, ਚੜਾਈ ਆ ਤੇਰੀ, ਵਰਦੀ ਚ ਬਾਹਲਾ ਹੀ ਫੱਬਦਾ। ਪਤਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਉਡੀਕਿਆ ਮੈਂ, ਆਪ ਤਾਂ ਫੌਜ ਚ ਮੌਜ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਕਦੀ ਆਪਣੀ ਫੌਜਣ ਦਾ ਵੀ ਸੋਚ ਲਿਆ ਕਰ। ਪ੍ਰੀਤੋ ਮੈਨੂੰ ਕਾਹਲੀ ਆ, ਮੈਂ ਜਾਣਾ। ਕੀ ਗੱਲ, ਜੰਗ ਲੱਗੀ ਹੈ? ਜੰਗ ਹੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ, ਪਤਾ ਨੀ ਕਿਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਚਿੱਠੀ ਪਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਬੁਲਾ ਲਿਆ। ਉੱਥੇ ਪਤਾ ਕਿੰਨਾ ਰਹਿਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ ਮੇਰਾ। ਉਹ ਚਿੱਠੀ ਮੈਂ ਪਾਈ ਸੀ। ਤੂੰ ਪਾਈ ਸੀ ਕਿਉਂ? ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ, ਐਵੇਂ ਤਾਂ ਤੂੰ ਆਉਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਮੇਰੇ ਘਰੇ ਮੇਰੇ ਵਿਆਹ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਚੱਲੀ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਚੱਲਦੀਆਂ, ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਨਹੀਂ? ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ, ਕਿਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ? ਦੇਖ ਪ੍ਰੀਤੋ, ਮੇਰੀ ਬੱਸ ਲੰਘ ਜਾਣੀ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਜਾਣ ਦੇ ਤੂੰ। ਜੇ ਰਾਂਝੇ ਕਾ ਬੱਚਾ ਵੀ, ਸ਼ਾਇਦ ਉਸਕਾ ਨਾਮ ਮਜਨੂ ਹੈ। ਹਾਂ, ਜੇ ਮਜਨੂ ਕਾ ਬੱਚਾ ਕਾਮ ਕੋਈ ਕਰੇ ਨਾ ਕਰੇ, ਚਾਹੇ ਦੁੱਖ ਤੋੜ ਬਣਾਤਾ ਹੈ ਬੰਦਾ। ਆਗੇ ਕਿਆ ਹੈ ਵੋ? ਓ ਦੂਜਾ ਦੇਸ਼, ਤੂੰ ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਚ ਗਿਆ ਥਾ, ਇਸਕੋ ਅਬ ਗੋਲੀ ਲਗਨੀ ਹੈ, ਓ ਤੁਝੇ ਮਾਰ ਦੇਣਗੇ। ਓ ਮਰ ਗਿਆ ਬਾਈ ਜੀ। ਬਾਈ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਬਾਈ ਜੀ ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸੀ ਕਿ ਉਧਰ ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਚੱਲ ਗਈ ਸੀ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਗੋਲੀ। ਇਹ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਨੇ ਬੜੇ ਨੱਕ 'ਚ ਦਮ ਕੀਤਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਹਦੂਦ ਪਾਰ ਆ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਇਹਨੂੰ ਬਣਾ ਕੇ ਵੇਖ ਲਿਆ। ਮਰ ਗਿਆ ਮੈਂ। ਆਜਾ, ਔਰ ਤੁਮਕੋ ਇੰਨੀ ਕੀ ਅਕਲ ਹੈ ਸਾਹਿਬ?
उदन जी दे पैर ते गोली बजी सी ना ओ भाई है मेरा मैनू आप बापू ने दसिया जो भी है वो दुश्मन देश का फौजी है समझो साडे दोहां च कादी दुश्मनी असी तो इको मां दे जाए हां इस जट को कैसे समझाऊं चल मेरे साथ आ तुम्हें चाय बनाता हूं हां बैठो मंजे पे गोलियों से बच के आए हो तुम्हें मैं बम से चाय बनाता हूं मान लेते हैं कि तेरे बापू ने दसा कि वो तेरा भाई है तो तुम भी समझो वो पाकिस्तान है या हिंदुस्तान है चुपचाप नौकरी करो इसी में भलाई है समझे कि नहीं ले ओ तेरी ओ तू आप तो मरेगा मेरे को भी मरवाएगा उल्लू का पट्टा ना है और जाट के पुत कान खोल के मेरी बात सुन ले तू आप तो घोसड़े खाएगा ही खाएगा साथ साथ मुझे भी पढ़वाएगा अगर तू दोबारा मुड़ के उधर गया तो तेरा मैं मंजा बिस्तरा खोल कर दूंगा साहब बंदे माड़े नहीं जिएगे मेरे पुत दे क्यों तेरे को वहां जाते चाय के साथ बताना देते हैं साहब तुसी आप सोचो जड़ियां गोलियां मेरे पैरों च मार रहे सी वो मेरी हिक च भी मार सकती सी कि नहीं हां तेरा कुछ नहीं हो सकता चंडा सिंह चंडा सिंह नहीं जी राजा सिंह चलो जो भी है बस ध्यान च रखे तू अंदर नहीं जाना नहीं जाना समझा ही कुछ चाल होगी ओहो मैं तुम्हें सबूत दिखा सकता हूं हिंदुस्तानिया अचानक सब खैरियत है ना सब खैरियत है तुसी सुनाओ सब वधिया आ मेरे यारां दोस्तां नूं दसो कि किन्ने के हिंदुस्तानियां नूं बुन के आयो साजिद साहब तुसी क्यों हिंदुस्तानियां नूं इन्नी नफरत करदे इकबाल साहब मेरे छोटे होंदे तो इच्छा सी कि मैं फौज भर्ती हो के सरहद दी राखी करा ते ना हिंदुस्तानियां नूं बुना ओ ते अल्लाह मियां ने कद काठ नेका रख दिता ना फिक्र क्यों कर दियो साजिद मियां ए ते शाही कद है ना ओए फिक्र किस गल दी जे जो कम असा नहीं कर सके ओ साडे होण वाले साला साहब कर रहे ने आओ घर चलने हैं रोटी छोटी खाने हैं ओ नहीं इकबाल साहब तुसी चलो जे मेनू काम है एक जरूरी अल्लाह हाफिज़ अल्लाह काम की है नु हां सोचन दा की करना की जे भाई जान तेरे अब्बू आ गए सलाम वालेकुम भाई जान वालेकुम अस्सलाम फैजा सब खैरियत जी भाई जान सलाम वालेकुम जी वालेकुम बशीर किड्डा वड्डा हो गया यार तू अगले साल नु मदरसे पढ़ना मुकबाल सलाम वालेकुम अब्बू जान वालेकुम सलाम अम्मी जान किथे ने दिखाई नहीं दे रहे ओ ते नूरा फूफी दे पिंड गई है कल आउणा उने ते हम्म
ए नहीं चलनी ओए हुण तां आ चलू तू आ हिंदुस्तानी आ तू इत्थे रोज दा गेड़ा बने जिवें तेरी खाला दा घर हुंदा मेरे पुत्त दे दस बाई जी किथे ने पहला घर तू दस दसदा जा दब्बा कोड़ा दस ना जनाब ते घर गए ने छुट्टी लै के ना कियो तेरे साहब दा इकबाल अहमद इकबाल अहमद कार दोस्ते देंदे जा घड़े च पए ने घड़े च ए नहीं चलने हो मेरे पुत दे आ हो चाचा किवें तड़की तड़के मोर फड़या फिरदा हैं ओ चल तेनू करे छड्या वा ओ जिंदिया ओ घर नु छड यार मेरा ते ना ओ दुनिया छड्डनु दिल करदे यार चाचा ललकारे ता मरद जिम्मे सरपंची जितया होना चल केड़े पासे लुटा गया तू ध्यान नाल ला इधर ही ला दे कोड़ा मैं ला दे हां आ इधर ही ला दे हां कोई नहीं चकदा इनू ओ बोझ कर की देनी तू पैर थोड़ा इधर नु देख के हैं अब बैठ भाई चाचा आला ओ मेगल के मैं बैठे बुरा फिगर नहीं जिमे हैं चाचा मेरे मन च एक तरकीब है जे कहीं ता दसा दस शिंदिया देखो भाई हूं ता मैं सोचा सी भी जती सती मरना इसे करके मैं बड़े बड़े रिश्ते मोड़ते इतों तक के हेमा मलिनी का रिश्ता भी मैनू आया सी जो मैं बंबे गया सी ट्रक से उस अखा मिल गया कहती ब्याह करा मैं क्या भी ना देख तू है भला मानस बंदा तेरा दुख चाचा मैं तो सहा नहीं जाता हूं जे तू आखे तो मैं औखा सौखा प्रीतो नाल ब्याह करा सा मारगा इहदियां जाबां तक सुन बैठा सुनी की जाना जी चुप कर रिश्ते नूं हां ही समझा भूआ आ प्रीतो कन्नी हो खड़ मर जाने तैनूं मैं बनाउणी आं भतीज भाई जाना कि नहीं इत्थों ओ तू जाए तो नहीं तां मैं मर सोना भी खालस जमा मगर सारा टब्बर चाहे कांटे बना बना पाई जाए भूआ इकबाल पुत्र आ गया है तू अस्सलामुअलैकुम मम्मी जान वालेकुम अस्सलाम की हाल है मेरे पुत्र दा मैं बिल्कुल ठीक हूँ मम्मी जान मैं ना थोड़े नाल एक जरूरी गल करनी सी हाँ दस पुत्र अम्मी मैं इस बार जदों आए हाय तुसी ते हले खाना शुरू भी नहीं कीता अम्मी जान सब तो पहला ते इन्हां नूं घुट के जफ्फी पाओ जदों ते घर आए ने ना इक्को ही गल अम्मी जान किथे जे अम्मी जान किथे जे आ वेख लो ढंग नाल खाना भी नहीं खादा पता नहीं इन्हां ने की गल करनी है थोड़े नाल दस पुत्र की गल करनी सी अच्छा मेरे सामने गल नहीं करनी ए दा मतलब मेरी चुगली करनी है या फिर मेरी सौकल ले आउंदा इरादा ते नहीं है ना हाँ पुत्र अम्मी जान इस बार जदों मैं बॉर्डर ते गया ना मैं बाल पुत्र चल मैनू हकीम दे विखा लिया नहीं ते भीड़ वध जानी है चलो बाबू रोटी ते खा जांदा नहीं मैं आके खा लांगा चलो मैं चिरां दा सोचदा पिया सां जावां पर वक्त ही नहीं लगा भाई जी दीदे नहीं किते पर उधर गेड़ा मारी ना ओ मुड़िया मुड़िया ओ मुरो अगला उन्हें सीधी पुड़पुड़ी में गोली ठोकनी है कहना ही नहीं मानता बदतमीज पता नहीं क्या खा के जामा है
चों लब दी फिरा नहीं ओ लबदा वे तू नहीं दिसदा वे तू नहीं दिसदा। अम्मी जान आ गए हो पुत्त जी। किवें जी की कहंदे हकीम साहब? दवाई दे छड़िया तीन दिनों नू फिर जाना पैना। अबू तुसी अंदर जाके आराम करो, रोटी तो नोते फड़ा देने। फायजा मेरा सिर बड़ा पीट कर रहा है, सोनी जी चाह बना देना। जी भाई जान। बशीर नू भी सवा देना, बड़ा टाइम हो गया जी। बेटा सवेरे खेडांगे, चलो चलो। चल अंदर जाके दूध पिलावां तेनु। मैनू भी लगता मेरी सिर पीड़ है, मैं नहीं ठीक होनी। आजा मेरे सिर ते भी मालिश कर। हाँ हाँ पुत्र, आजा आजा मेरा पुत्र। अम्मी जान मैं थोड़े नाल एक बड़ी जरूरी गल करनी। इस बार बार्डर से मैनू एक हिंदुस्तानी फौजी मिले, हू बहू मेरी शक्ल का। और जो मैनू वो कहन लग्या कि की होया अम्मी जान? कुछ नहीं पुत्र, तेरे अबू की दवा का वक्त हो गया, मैं जरा उन्होंने दवा दे के आई। अलहम्दुलिल्लाह। की होया, तू रो क्यों रही है? मेरा दूजा पुत्र जिंदा है। इकबाल कह रहा सी कि उन्हें अपने वर्गी शक्ल दे बंदे नू वेख्या किते। जे तेरा दूजा पुत्र जिंदा है तो जरूर बूटा सिंह भी जिंदा होएगा। अल्लाह जाने। वेख फातिमा, मैं इकबाल दे अब्बू नू लब्बन च तेरी पूरी मदद कीती। मैं उदों तेरे नाल निकाह किया जदों तैनू सहारे दी लोड़ सी। अज मैनू फायजा नू इस परिवार नू तेरी लोड़ है। घर दे हालात तां तू चंगी तरह जाननी है। मसां इकबाल दी नौकरी करके सब ठीक चलन लगा। मैं नहीं चाहुंदा कि इस गल दा असर इकबाल दी नौकरी ते फायजा दे निकाह ते पवे। ए तुसी की सोचन लग पे हो जी? फैजा मेरी भी धी है, उन्हों भी मैं अपने ढिडो जमया है। तुसी बेफिक्र रहो, इस गल दा जिक्र मैं किसी कोल नहीं करांगी, किसी कोल भी नहीं। साहब कहां? ओ तुसी हो साहब, तेरा ही काट दिया। हां पूछ क्या है साहब? एक पाकिस्तान दी चौकी तो आ रही। हां इदू अगली पाकिस्तान दी चौकी है तो कितनी दूर होगी? हां बहादुर सिंह को सब पता है, यहां से एक चौकी तो ये है। हां एक चौकी जहां से 500 किलोमीटर दूर है। 500 किलोमीटर? हां रुको। हाँ 500 नहीं, 1.5 किलोमीटर दूर। 1.5 किलोमीटर? हाँ तुम क्यों पूछते भाई? साहब मैं सोचता सी कि एक बारी पाकिस्तान जाए। मैं हाँ जा पाकिस्तान, वहां क्या अंब लेने जाना? खबरदार ऐसी हरकत की तो आप तो पिंड को जाएगा जाएगा, साथ में मुझे भी भेजेगा। नो स्टॉप। सुबह के 9 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम, ये रेडियो पाकिस्तान है, इशराकत से खबरें सुनिए। पाकिस्तान और हिंदुस्तान दोनों मुल्कों के बीच में जो दोस्ती की बात चल रही थी वो ना होती हुई मालूम हो रही है। बॉर्डर पर खतरे के बादल मंडरा रहे हैं, इसलिए सभी छुट्टी गए फौजियों की छुट्टी रद्द कर दी गई है और उन्हें बॉर्डर पर पहुंचने का फरमान हुआ है। अपना ख्याल रखियो। इकबाल चंगा वे बशीर। अम्मी जान सब की है, फौज का बुलावा, सरहदां ते सख्ती वधा दित्ती गई, जाना पैणा। इकबाल पुत्र बस दा वक्त होण डिया। जी अबू। चंगा खुदा सलामत रखे।
अम्मी जान, तुसी अजे तक मैनू उस हम शक्ल बारे दस्या नहीं। की दसां पुत्तर, तू हमें ज्यादा ना सोचिया कर। इस धरती ते इको शक्ल दे सत बंदे हुंदे ने। पर अम्मी जान, उन्हें कहो कि मेरा भरा है। खुदा ने तुहानू दोहानू इको जी शक्ल बख्शी है पुत्तर, इसलिए कह रहे होना। पर ए किवें मुमकिन है, साडी शक्ल हू बहू मिलती है। साडा प्यो एक नहीं, मां एक नहीं, उपरों साडा मुल्क भी एक नहीं। सारी कायनात नू बनाउण वाला ओ अल्लाह ता एक ही है ना पुत्तर। टुर भाई, लेट ना हो जी ज्यादा। ਬਾਈ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਖੇਡ ਬਣਾ ਛੱਡੀ ਸੋ? ਤੀਜੇ ਦਿਨ ਬਾਰਡਰ ਟੱਪ ਕੇ ਇਧਰ। ਉਹ ਬਾਈ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਭਾਈ ਆ। ਉਹ ਕੋਈ ਭਾਈ ਭੂਈ ਨੀ ਤੂੰ ਮੇਰਾ। ਅੰਮੀ ਨਾਲ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਗੱਲ ਮੇਰੀ। ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਆ ਜਾ। ये तो मेरी अम्मी जान। शख्स ओ शख्स शख्स कानू हां, ये तो अपना बापू है मेरे पुत्त दा। बापू ने थोनू बहुत लभ्या पर तुसी मिले नहीं। फिर बापू मैनू लेके हिंदुस्तान आ गया, ते तू बाई जी मैनू लगदा बेबी नाल फिर पाकिस्तान रह गया होएगा। अम्मी जान ने पता नहीं मेरे तो क्यों लुको रखिया। बाई ओदी भी कोई मजबूरी होनी है, नहीं केड़ी मां दा चित नहीं करदा अपने पुत्र नूं मिलण नूं। है मजबूरी ते कोई रही होनी। हाँ बाई, की हाल है मेरी बेबे दा? बाला जी करदा उहनूं मिलण। सब खैरियत ने, तू दस अबू दा की हाल है? अबू मेरे पुत दा बुले वड़दा, मुंडा फौज हो गया उहदा। होर घर कौन कौन है? होर घर चूड़े वाली होनी है, मैं आ, बापू आ, बुले वड़दे आ। हाँ, एक प्रीतो है, बहुत प्यार करदा मैं प्रीतो। अच्छा, काफ़ी मुहब्बत करदे हो तुसी प्रीतो जी। बस हुण तैनूं की दसां, जट दी जान है प्रीतो च। तुहाडे नाल गल करन दे चक्कर च मैं तां उहनूं वी रसा लिया। बस हुण पिंड जाके ब्याह दी तरीक पक्की करनी है। तूं दस भाई, उधर कौन कौन है? घरे मैं, अम्मी, अबू, भैन फायजा, तेरी भाभी जणकी मेरी बेगम जमीला, और तेरा छोटा जा भतीजा बशी। ओहो, मन तो मेरे पुत्र दे ना ही नहीं याद होने। रब जिन्ना सहारा हुंदा भाइयां दा भाई। हुण तां मैनूं ऐ लगदा जिवें मैनूं मेरा रब ही मिल गया। अज तां मेरे पुत दा मेरा गाउण नूं जी करी जांदा। ते गाओ ना फिर, रोकिया किसने? हाँ खून ना डुले धरती उते, कोई ऐसी गुरमत छो जाए बंदूक दा गोली जय।
चौकी ते किसी सिपाही दा नामो निशान नहीं। ए चौकी की अल्लाह ताला ने सारे छड़ी हुई है। नहीं जनाब, इत्थे हौलदार इकबाल अहमद ते सिपाही गुलफाम खान दी ड्यूटी है। मैनू तां किते नजर नहीं आ रहे तेरे इकबाल ते गुलफाम। जनाब जनाब किथे गए सी दोनों? गश्त ते गए सी जनाब। चौकी दा भी ख्याल रखिया करो, ए ना होवे तुसी गश्त ते होवो पिछे हिंदुस्तानी तुहाडी चौकी ते आ गए तुहाडा ही असला ले जान। जी ते तुसे इकबाल साहब अपना बैच लगा के रखिया करो, समझे? जनाब ये पाकिस्तान आर्मी दा बैच इत्थे किवें? हमें तो आप नहीं पता डॉक्टर साहब, अपने सरपंच साहब, हां ने लंबड़दार साहब। मैनु लगता जी वो परले पासे उड़ के आ गया जी। हां अच्छा, तू क्यों नहीं चला गया उड़ के पाकिस्तान? तुसी इधर उधर होंदे हो ते पाकिस्तान वाले थोड़ी तलाशी लेके चले जाते ने। जना मिंत लगे अज नहीं हो बचना। ओहो इन्हों के चक्कर च मैं तो यह भी भुल गया पिंडो पिनिया लेके आया सर अंजे भाई जान ली। मैं देख के आना पिनिया बनाने दे विच ते माँ हरे मेरी अम्मी। तू रुक मैं देख आना। गुलफाम भरावे की चीज है जदों का मिले इंज लगता जिंदगी की सारी घाट पूरी। ये पाकिस्तानी रेंजर इधर फगया हुंदा। जवान पोजीशन। भाई जवान पोजीशन। जी जवान
रांझा सिंह गोली चला। मर गया मैं। रांझा सिंह गोली चला। रांझा सिंह जी सर। रांझा सिंह गोली चला। मुर्गा मारा जाएगा मुर्गा मेरे भाई। रांझा सिंह गोली चला। टाइम तू गोली चलन चलाना ना इनी देर च पाकिस्तानी थोड़े बंबी है बुला दन कोई लोड़ नहीं लाश को जान दी आपे पाकिस्तानी रेंजर चक्के ले जाएंगे जवान मूव सच्ची ठीक है ओ रांझे मेरे भाई मैं बिल्कुल ठीक हाँ जिदे ते अल्लाह ते वाहिगुरु दी मेहर होवे उनू भला की हो सकदा गोली तो बस प्लेट च वज के लंघे मैनू कुछ नहीं होया भाई जे किते मेरे तो गोली चल जांदी फिर ऐ किवें चल जांदी भावें आपां दुश्मन देश दे हां पर है कि तां आपां भाई हां ना अरे देखे तो दोनों मुल्क भी तो भरा ही ने कोई तीसरा लड़ा रहा है और हम लड़ रहे हैं नौकरियों छड़ती फिर भाई अपा मिलिया किवें करांगे बचपन तो सुनदा आ रहे मां रब दा रूप हुंदी है मैं तो लगता मैं कदे अपने रब नू देखे ही नहीं बस एक बारी हुण मां नू मिलना चाहना यार रांझे जे तू चाहे तो पाकिस्तान जाके एक बारी अम्मी नू मिलके आ सकदे पर तेरे ते किसे नू शक नहीं होना चाहिए उस तो बाद भावें आपां नौकरी भी छड़ दी पर रही गल चौंकियां दी हुण दोहां चौंकियां दी राखी इको फौजी करेगा रांझे तैनूं सब कुछ याद है ना सदीक अंजा भाई पिंड दा ना पता लगता गया इत्थों 1.5 किलोमीटर दूरों बस मिलनी है उदों बाद फिर मैं पिंड तो उतर के तंगा करना है तंगे तो सीधा सत्त च ओह रात दा रटाई जाना है तू रांझे इनकलाब भाई जान की बात ध्यान से समझ लेना हाँ। ए ना हो के इनकलाब भाई जान के पिंड गंगानगर गंज को भूल जाए और एक बात और अफगानिस्तान में तेरे को कोई पहचान ना पाए ठीक है क्यों कलाकंद जी मैंने ठीक कहा चंगा मैं चलता चंगा भाई अपना ख्याल रखियो ठीक है तुम भी चलो जनाब तुसी पाकिस्तान छो ओ अच्छा ही फिर मुझे चलना चाहिए तुरदा इंजे जमे पाथियां च का जांदा हुंदा किसे दा बकाया रह गया होवे तो बोल के ले लिया जी हां दाडी टिकट होगी जे हां आपा चक बत्ती और केड़ा पिंडसियो मेरे पुत्त दा हां भाई जान तू ही किथे जाना ही मैं वैसे तो जाना हूँ अपना ओ बोलो भाई जान छोटा पेंशन रिपोर्ट था भाई जान ओ खड़ जा जान कमाल है अब अगे केड़ा पिंड आंदा जी हां चल चल जा तू ही दसो मंडी सुनती अब बाबा बाबा मैं भी ऐसे जाना अब बाबे दो ले ली दो दे दे हां
मैं उतर के दे दूं पैसे तुम्हें। कोई गल नहीं मोहतरमा, तुसी किधर जाने? हाँ हाँ हाँ, अरे साहब बड़ी कमाल की चीज भूल गए। अरे किकरे बड़ी लवे लवे लग रही है, हाँ? ये तो अमरूद होते तो यूं बनता। अरे चिड़िया कितनी प्यारी हुआ। अरे अरे चिड़िया का डेला। भादुर सिंह साहब, जैन सब ठीक चल रहा? हाँ जी ठीक है। हाँ जी ए मेरा साहब, मैं फौजी रांझे के बारे दस। हाँ ए मेरा साहब, मैं फौजी रांझे के बारे दस। भादुर सिंह बोलना जाओ। हाँ जी, तेरा जोड़ीदार नजर नहीं होता? हाँ जी हाँ, पेशाब करने आई। ओ भाई जान, तुसा खड़के पेशाब करन दे हो? ओ मेरे लाते गोली लगी हुई है ना। वाह फौजी साहब, ता करके। जवान आया नहीं तेरा बंदा? आजे साहब। कौन सा बंदा जी? जो तेरे ना ड्यूटी ते हुंदा। साहब मैंने दसा था मैं पेशाब करने गया जी। पिछले 20 मिनट तो पेशाब करी जा रहा, इदा नहीं आना, लगता मेनू आप ही लेके आना पऊ। लगता पड़े जावे जवान। जहन जनाब। तू किधरों भाई? जनाब तू तो कहता सी पेशाब करन गया। हाँ? जनाब मेरा डेड खराब है जी, मैंने खुले करन दी आदत है। जनाब नहीं। हाँ? साहब जी। जनाब जी साहब। जनाब परले पासे वाले कहते हैं ये वसीम क्यों चुपचाप है आज? वसीम ने ते आपे चुप होना है ना। कल इंदी बेगम ने चक्की को लेंदी खूब बेइज्जती कीती है। हजूर हजूर भी आंदी रही, जुत्तियां भी बांधी रही। ओए जी ता कोई गल नहीं जे, इज्जत ता वधेरी करदी है मेरी। साजिद अच्छा। ओ वेख तेरे साला साहब आ रहे ना। हैगा ता ओए ओए हुन वेखी इज्जत किन्नू आंदे जे, टांगे तो उतर के सीधा मेरे वाल आना जे। चल जरा वेखदे आ। खुद वे खुद बुलाउना चले जा रहे हो, चले जा रहे हो। ओए साला साहब की होया, कित्थे खो गए? फड़ी लिया फड़ो। आ भी फड़ी जीजे साले दा प्यार ही इन्ना ना, मजाक कर गया होना। साजिद मियां लगदे तां तुहाडे साला साहब ने, पर मजाक जीजे वाला कर गया ना। जनाब अपने भाई दा प्यार बचाण खातर तुहानू रांझा बन के हिंदुस्तान जाना चाहिए। और तेरा दिमाग ठीक है? तू क्या कह रहा है? अगर ये हिंदुस्तान चले गया तो दोनों चौकियां खाली हो जाएंगी, ये पगौड़े करार कर दिए जाएंगे। कोई परवाह नहीं गुलफाम जी, रांझे नू चिट्ठी लिख। जी जनाब। छेती तो छेती पिंड आवे, प्रीतो दा व्याह रख। सोना बनेगा ना, सोने कपड़े पाएगा। चल कमीज पा, पाएगा जीदे कोल न्याणा नहीं पाने, एदा मतलब ओ ता फिर पक्का पापी है। आ पहन पाला पे पाएगा ना। बल्ली कमली पहचान तो जरा कौन है? पहचान ओ कमली है तेरा भाईजान। भाईजान भाईजान ओन्ना दे। सलाम अलैकुम भाईजान।
लाहौल विला कुवत कुवत जी कुवत कमाली हो गया था ओ हया ना दी कोई चीज है किसे नु घर च मोड़ा तो मेरे पुत्र दैवी कब्बे ही लगता ये क्या कुछ नहीं अम्मी बाहर आयो की रौला पा रखया है इकबाल खुदा सलामत रखे मेरे पुत्र नू पुत्र सब खैरियत है ना की होया जे रांझा की करदा यार किते पी के तो नहीं आया ओ जे चेत राज नहीं आराम कर कर रही ओ झटका बहुत हो गया यार ओ जे चेत राज ने कोई दवा दारू ला छड़ ऐडा उतरे मां पहला तो कद नहीं बखाया जी सौ जा बशीर सौ जा ओ दरवाजा तो बंद कर दो सौ जा चल अखा बंद कर सौ जा बशीर सौ जा इत सौ ही नहीं रहा सौ जा बशीर तेनू रब दा वास्ता सौ जा बशीर की हाल है पुत्र ओह की कर रहे हो जे एक बारी जाग गया फिर दोबारा इन्हें सोना नहीं सौ जा चल सौ जा अखा बंद कर पानी मैं दवा मैं ले लेना सौ जा चल सौ जा बशीर मैं सलामा जी आजा पुत्र शाबाश मेरा शेर पुत्र सोई ना तेरे चाचे दी इज्जत दा सवाल है सोई ना मुबारक जी मुबारक कोई काम हो दसो जरूर आवांगे जरूर आवांगे जी ए बंदे दा दिमाग हिल गया रांझिया मेनू तेरे तो ए उम्मीद नहीं सी धक्के खा उम्मीद लेके आया सी मेरे को कमाल है हिंदुस्तान विच वधाई भी कबूल नहीं कर
गुस्से होने वाले तो मैंने लगता कोई गल है। अब पढ़ ये लाते अब प्रीतो ऐसे की करने सी होए प्रीतो जी सी नहीं रतन बाणिया सी साफ करना ऐसी मेरे नाल अके तने जनाब को टाइम नहीं होंदा आखण दिया प्रीतो जी सी पहला उस बेचारी दा ब्याह करवा छड्या जे हुण पछाण नहीं लिया ए मसा मसा उहदा ब्याह होण दिया जे हुण कोई करतूत खिलाड़ी तो मैथों बुरा कोई नहीं पता नहीं फौज की सिखण दिया पहला प्यो नूं भी मेरे पोता कहिंदा सी ते हुण कट्टे बच्चे जी जी आखण दिया जी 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 बापू जी आपां प्रीतो जी दा ब्याह तड़वा देना किहदे नाल करवाउणा जी रांझा कराएगा ना ओ क्यों लत्तां तड़वाउणा ना मैथों पहला पिंड माणा तैनूं पिंडों कढ़ाई हुण मैनूं क्यों कढ़वाउणा है बापू जी मन जो ना बापू जी ओ जदों तू जी जी आखण दिया ना मैं तो जवाब दित्ता जाण दिया उतरा मैं भी जान लिया कि प्रीतो इस घर की नो हो जाए तो चंगा ही पर रिश्ता तोड़न तोड़वाने वाली गल ए तू देखनी जे मैं कुछ नहीं जे करना अंदरों तेरे नाल ही रिश्ता जुड़ जाए तो और भी चंगा ही तेजू की सकीरी साडे नाल गूढ़ी हो जाएगी इंशाल्लाह आजा मेरे कहने दात्या आजा अपनी गल आप ही कर छड़ी मेरी इतने पहले बहुत ही बेइज्जती हुई है गाड़ी होर नहीं करवा सकता मैं बापू जी तुसी जी बस मेरे कोल बैठे रहना जी ज्यादा जीजू ना करया कर तू मैंने ओपरा ओपरा लगन दे रांझा तेज को वाह बापू जी क्या बात है कोई खास वाकफियत लगती है थोड़ी ना फौज ने तमीज पर मिस खा छड़ी है पर असल तेरे ओहो ने आके खास वाकफियत लगती है चल नी तेज खुरे आई क्या कह रहा है बाबा हर नाम सिर में ना लेंदी आई रुड़ जाने आ तू फेर आ गया किसे पास से मौत नहीं पेंदी तैनू जी अंदर है मर जाना और तेरी हिम्मत की मैं पई हो इतने आन दे हां ओ बूटा सिया ओ तन्नू याद है ना पंचायत दा फैसला साडी बेइज्जती करन च कसर रह गई सी कोई जेड़ा फेर आ गया तू मैं बूटा से उन्हें मुंह चुपा तुसी एक बारी बैठ के इत्मीनान नाल मेरी गल ते सुनो बैठो बैठो चल बैठो नाम से हां हुन दस बे केड़े मर्तमान दी गल करदा हां ना तेज कुरे मर्तमान थोड़ा गल करन दे ए तो फौजी भाषा च गल करदा वा अच्छा जे प्रीतो थोड़ी सकी धी होंदी ता भी तुसी उन्हां नाल यही कुछ करदे तुसी ये सोचो कि उन्हां दे दिल ते की बीतरी होएगी जे अज प्रीतो जी दे मां बाप जिउंदे होंदे ता उन्हां नाल धक्का नहीं सी होना अच्छा जी बाकी थोड़े हाथ च है तुसी सोच लो सोच लिया भाई प्रीतो दा व्याह ता छिंदे नाल ही होगा लाला जिहड़ा तेरा जोर लग रहा लाला पर कानूनन जुर्म है ओ भाई आज तेरिया कानून करांदियां गल्लां मेरे पल्ले नहीं पैंदियां बस मैनूं तां इन्ना पता है भाई प्रीतो दा व्याह मिथे दिन ही होगा हां तू जमा सही कहने जी हाँ। प्रीतो दा व्याह मिथे दिन ही होगा पर छिंदे नाल नहीं रांझे नाल हां रांझे रांझे नाल मतलब मैं तेरे नाल पुत बवास ना मार रही तो मैं की नहीं तो मैं हैं की नहीं तो मैं आज मैंने दस ही दे जदों देखो नहीं तो मैं दी रट लाई रखता है बे आ मुंडे ने तो मेरी अखा खोल दिया अपनी फुल्लार की भतीजी दा साक ओ सड़े बंदे नु कराउंदिया तैनू संग नहीं आउंदी ओ तू चुप कर तू चुप कर खखा पार तू तेरियां अज मैं अज मैं बोलूंगी ते तू सुनेगा समझिया प्रीतो दा व्याह तां मिथे दे नहीं हो चल बूटा सा खिच व्याह दी तैयारी व्याह मेरे दी जी वे रांझे दी अच्छा अच्छा ठीक है तैयारी है जी बापू जी पर की पर ओए पर कुतर तू नहीं मुक रहा था साडी पूरी तैयारी है जी तेरे करे बधाइयां चंगा सत श्री अकाल ए
काम तो मैनू बहुत पहला कर लेना चाहिए सी धीए, मैनू माफ कर दे। हुण तो खुश है ना? चल मेरी ती दवा दव कम नबेड़ ले। प्रीतो तेरे लिए सूट लेके आया बाजारों, आ देख। ले हुण दस तू की जवाब देंगे अहे जे भक्त बंदे नु? ओ शिंदिया वो आ तेरी चाची कहती है ना भाई मैं प्रीतो दा ब्याह ना ओ रांझे नाल करूंगी। ले मार रिया गल्ला बल्ले होए चाची, कमाल ही कर दिया तू ता, साइयां किते वधाइयां किते। प्रीतो दा ब्याह ता हुण मेरे नाल ही हो। वे तू चुप कर जा जनानियां तो छित्तर खाण वालिया, मेरा ब्याह ता रांझे नाल ही हो। ते जे तू कोई पुट्ठी सिद्धी गल कीती ना मुंह पांदू तेरा मैं। ओए रांझे नाल ता ब्याह असली हीर दा वी होया सी, तू किहड़े बाग दी मुड़ी है। ਹੁਣ ਕੀ ਲੈਣਾ ਆ? ਸੂਟ ਲੈਣ ਆਇਆ, ਪੂਰੇ 25 ਰੁਪਏ ਦਾ, ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਤੈਨੂੰ ਦੇਖੇ। ਓਏ ਸ਼ਿੰਦਿਆ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸੁਣ। ਜੇ ਤੈਂ ਛਿੰਦੇ ਦਾ ਨਾਂ ਮੂੰਹੋਂ ਲਿਆ ਨਾ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਮੈਂ ਭੰਨੂ। ਬਸ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਮੂੰਹ ਮਰ ਗਿਆ ਲੱਗਦਾ ਛਿੰਦੇ ਦਾ। ਅੰਮੀ ਇਕਬਾਲ ਮੀਆਂ ਦੇ ਤੌਰ ਤਰੀਕੇ ਕੁਝ ਬਦਲੇ ਬਦਲੇ ਲੱਗਦੇ ਪਏ ਨੇ। ਨਹੀਂ ਪੁੱਤਰ, ਤੈਨੂੰ ਐਵੇਂ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਪੁੱਤਰ ਉਹਦੀ ਡਿਊਟੀ ਬਹੁਤ ਸਖਤ ਏ। ਫਾਤਿਮਾ ਆਈ ਜੀ। ਫਾਇਜ਼ਾ। ਹਾਂਜੀ। ਆ ਸਬਜ਼ੀ ਕੱਟ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਧੋ ਕੇ ਚੜਾ ਦੇ, ਮੈਂ ਆਉਣੀ ਹੁਣੇ। ਜੀ ਅੰਮੀ। ਹਾਏ ਅੱਲਾ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਵੇਖ ਲਿਆ ਤੇ ਛੱਡ ਦੋ। ਉਹ ਵੇਖ ਲੈਣ ਦੋ ਜਿਹਨੇ ਵੇਖਣਾ ਜੇ, ਕਿਸੇ ਗੈਰ ਦਾ ਹੱਥ ਥੋੜੀ ਫੜਿਆ ਜੇ, ਆਪਣੀ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਬੇਗਮ ਦਾ ਹੱਥ ਫੜਿਆ ਜੇ। ਜੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਨੇ ਵੇਖ ਲਿਆ ਗੁੱਸੇ ਹੋਣਾ। ਉਹ ਵੇਖ ਲੈਣ ਦੇ। ਹਾਏ ਅੱਲਾ। ਤੇਰੀਓ ਭੈਣੋ ਤੇਰੀ ਕੁੱਟਤਾ ਸੀਗਾ। ਕੀ ਕਹਿਣ ਡਿਆ? ਆ ਜਾ ਲਾਓ ਛੇ ਦੇ ਕੇ। ਓਏ ਇੰਨਾ ਭਾਰ ਚੱਕ ਕੇ ਖਲੀਆਂ ਪਵਾਏਗਾ, ਉੱਥੇ ਰੱਖ ਛੱਡ। ਆ ਜਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਤੇ। ਨਾ ਪੁੱਤ ਸ਼ਿੰਦਿਆ, ਐਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲੀਦਾ। ਪ੍ਰੀਤੋ ਦਾ ਵਿਆਹ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲੇ ਹੋਊਗਾ। ਹਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਸਭ ਦਲਾਸੇ ਨੇ ਚਾਚਾ। ਚਾਚੀ ਨੇ ਤਾਂ ਰਾਂਝੇ ਨੂੰ ਕਹਿ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਜਨ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾ। ਤੇ ਜਨ? ਪਰ ਸ਼ਿੰਦਿਆ ਬਰਾਤ ਤਾਂ ਹੋਊਗੀ ਨਾ ਜੇ ਰਾਂਝਾ ਬਚੂਗਾ।
की मतलब? मतलब ये कि रांझे नू बढ़ाऊंगा मैं, शराब भी मैं पिलाऊंगा, तू कुछ नहीं करना, पैग भी मैं पिलाऊंगा, तू कुछ नहीं करना, चली भी मैं करूंगा, तू कुछ नहीं करना, बस तू था ना कटा सा लेके उधर काटा ला दे। नहीं कम है चाचा, तू बुजुर्ग हो गया हूं, इन्ने कम करता चंगा लगेगा? इन्ने औखे औखे कम मैं करूंगा, बस तू एक छोटा जा कम गाटा लाने वाला कर। ठीक है ठीक है, चल फिर खिंच पैग। बड़ा भी है रांझा, ब्याह दे चाच नींद ही नहीं आती। नहीं ओ, मैनू घबराहट जी हो रही सी। अच्छा अच्छा, अब ब्याह तो पहला घबराहट जी हो ही जाती है। नहीं नहीं, ऐसी गल नहीं है। ओए होर कैसी गल है, भरापा एक दूजे दे दिला दिया जान दे, तू आ कर आ चक पर दो कुटा, फिर तेरी घबराहट जी जे ना दिल्ली तो बंबे पहुंची था कहीं। मैं पींदा नहीं। हैं? रांझा दारू ना करे है, गल हजम नहीं हो रही। कोई कौन नहीं जानता पिंड च अपनी यारी नू, यारी जट दी सूत दा मोछा कदे ना बचालो टुटदी। बड़ा भी है लगता है रांझा भाई जान दे खास दोस्त में, क्यों ना मैं नाल ही गल कर ला। ओए रांझा के मैं सोनी हो गया? रांझा नहीं भाई जान, असी दोवें हमशकल। जे कि प्रीतू का विआह मेरे नाल हो गया बहुत गलत हो जाएगा। तू फिक्र ना कर, प्रीतू का ब्याह नहीं तेरे नाल होण देंदे। और तू रांझे का भरा नहीं, छिंदे का भी भरा है, तेरा कोई इत्थे बाल बिंगा नहीं कर सकता। जा ऐश कर छिंदे दे सिर ते ऐश, जा सौ जा सिर थले बाह रख के राम नाल। जनाब इकबाल अहमद साहब ते घर गए ने छुट्टी लेके। पर साडे ख्याल नाल ते इकबाल अहमद साहब ने छुट्टी दी कोई अर्जी नहीं दित्ती। जनाब वो जल्दी च असी तां करके अर्जी नहीं दे सके। सलीम जी जनाब, फौरन मुतल्लिक पुलिस स्टेशन में इत्तला करो जी कि इकबाल अहमद को अरेस्ट करके हेडक्वार्टर्स पेश करें। जी जनाब। आखर तू मैनू पछाण ही लिया मां, अपने खून किवें ना पछाणा पुत्तर, सब कुछ अखां दे सामने आ गया मेरे। देश दी वंड वेले लखां लोक अफरा तफरी दे आलम विच अपने तों विछड़े, मैं अभागण भी, मैं ते फैजा दे अबू ने तुहानू लभण दी बहुत कोशिश कीती, की बीती किवें दसा, टिट पाड़िया रत निकलदी है पुत्रा। इकबाल दी खातिर मैनू फैजा दे अबू नाल निकाह करना पिया। पुत्र मेरे नाल वादा कर के इस गल दी पाप तो किसे कोल नहीं कड्डेंगा, किसे कोल भी नहीं। बेफिक्र हो जा मां। ओ खड़ जा,
बकरी ओ लेनी जड़ी कैदा बढ़दी है सारे नहीं जाना सस वाले ही लड़दी है ए चक लो जी उही कही जाते ने हिंदुस्तान पाकिस्तान तो बकरियां भी हो रही हैं ए भाई जान हाँ जी भी इकबाल अहमद दा कर केड़ा इकबाल अहमद मैं पूछ क्यों ना खड़ो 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 ਹੋਮੀ ਜਾਨ ਹੋਮੀ ਉਹ ਇਕਬਾਲ ਬਾਈ ਜਾਨ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਫੜ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੀ ਜੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਲੱਗਦਾ ਪੁਲਿਸ ਤੋਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਸਾਜਿਦ ਕੁਝ ਕਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸੱਚਾਈ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ ਸੱਚਾਈ ਕਿਹੜੀ ਸੱਚਾਈ ਅੰਮੀ ਜਾਨ ਸਾਜਿਦ ਸਾਜਿਦ ਇਹ ਇਕਬਾਲ ਨਹੀਂ ਰਾਂਝਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ ਅੰਮੀ ਜਾਨ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਕੁਝ अच्छा तो फिर वो हिंदुस्तानी है वो इन लाश हटो तले टुकड़ा गई चल चल जनाब आ घुसपैठिया ने तो बड़ा ही लहू पीता होया है बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कल एक बंदा फड़िया अच्छा जी लिबास तो अपने वाला ही जदो कपड़े लवाए तो निकलिया हिंदुस्तानी फिर जनाब फिर की चुक लिया पटा फेरिया कीती सेवा पूरी सत श्री अकाल वालेकुम जीजा जी जनाब जनाब जिन्हों तुसी पगौड़ा फौजी समझ के फड़िया होया है ना वो अपने मुल्क दा नहीं हिंदुस्तान मुल्क दा सिपाही रांझा जे इंदी ते इकबाल दी शकल इको जही जे हू बहू एदा मतलब ए पाकिस्तानी नहीं ए हिंदुस्तानी है हां फड़ो फड़ो बच गया फड़ो इनू होगी मेरी ती तैयार हां ताई चलो भाई नंदा ते लेके चलो फिर चलो चलो ओए अब बंद करो ए टोल धमाका सारा दिन यही कम करी जाना नंदा का टाइम हो गया पहला नंदा चल करा लो चलो भाई नंदा का टाइम हो गया भाई आ गया मेरा सीधा शेर ओए रुको ए बड़ा भी है चलिया सी प्रीतो नाल नंद पढ़ाउण प्रीतो तो छिंदे की मंग है आ ठाणेदार साहब दसे इनू माड़ा जा ए मुंडे नू फौरन गिरफ्तार करना पऊगा ये मुंडा पाकिस्तानी है एक मिनट मैं थानू दसदा ओ गल एदा के फस गया
ਦੋਵੇਂ ਪਾਸਿਓਂ ਘੇਰਾ ਪਾ ਲਓ, ਬਚ ਕੇ ਨਾ ਜਾਵੇ। मुड़े हो गोली मार देंगे तेरे भाई जी। रांझे तू ठीक है? इन दोनों मुल्क ने रल के आप गद्दार साबित कर देना। उस सरहदां तुसी पाईयां, दुश्मन सानू बनाता, उस साडियां दो अखां भी नहीं सी खुलियां जदों दा सानू वैरी बनाता एक दूजे। एक मां दे जाए हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी बनाते, दोनों के हाथों च बंदूक फड़ा दी, हुण कौन किनू मारे, भरा भरा नू मारे या दुश्मन दुश्मन नू मारे। रांझे मैनू लगता जिउं दे जी इन्हां ने आपां नू कट्ठे नहीं होण देना, पर इह सानू कट्ठे नू मरन तो नहीं रोक सकते ना। रब वर्गी मां दी गोदी च सिर रख के सौं लिया, हुण मरन दा कोई डर नहीं। चलो जिउंदे जी आपां नूं तां मिलना, मौत दा खौफ तां हुण मैनूं भी नहीं।